Okay, so good evening all of you. This is Praveen Patwari. As you all know, my qualification is I'm a qualified chartered accountant and I've cleared 13 out of 15 exams, trained more than 3,000 students in the field of actuarial, CACS, data analytics, BCom, BBA. So today, it's not about me. It's about our finisher, Miss Anushka Kothari, and big claps for her. Like jo e claps hota hai, meko wo e claps chahiye, because you know, like khatam bahut log karte hain, but time pe khatam karna jo mera sapna tha, jab maine padhana chalu kiya tha, aaj wo sapna pura ho gaya hai, because she has done it in a span of 5 years. To aaj se theek 10 se 15 saal pehle जब लोगों को 10 साल 12 साल 15 साल लगते थे, और आज विद द इंक्रीज इन द अवेयरनेस, विद द इंक्रीज इन रिसोर्सेस एंड सब चीज, जो उनका जो हार्डवर्क है उससे इट्स पॉसिबल कि भाई शी इज सेटिंग अ बेंचमार्क फॉर ऑल द यंग एस्पायरिंग एक्चुअरीज लाइक यू, कि भाई अगर मैं कर सकती हूँ तो कर सकता है कोई भी जो रेगुलर पढ़ाई करे, जो पेशेंस के साथ काम करे, जो अपना हार्डवर्क पे बिलीव करे, ना कि लक पे बिलीव करे. एंड यस, सबसे बड़ी जो चीज है वो है आपका इसमें पेशेंस एंड नॉट गिविंग अप एटीट्यूड. सो अनुष्का, वी आर ग्लैड यू आर हियर विथ अस. सो आई विल नॉट टेक मच टाइम, मैं स्टार्ट करूंगा आज का सेशन. Anushka, please tell us little bit about how you started and how you ended. Hello everyone. Thank you, Praveen sir. First of all, thank you so much for staying with me throughout this journey. Thank you everyone for joining in. So first question, how did I start? I come from a science background. So actuarial science was something which I was exploring. I didn't have much idea about what it is. And then while researching with a few family members and few friends, jo mujhe pata chala ki there is something called actuarial science. And then I met Praveen sir. And then I thought ki ek paper dekhe dekhte. I hope everyone here understands Hindi. Yes, yes, no problem. You can go in Hindi and English mix, no problem. Yeah. So okay. Then I thought, let's just try with one paper. So I gave the first paper that was CT3, which was CS, which now CS1. And then I thought of let's see how the paper goes and how what it is, what things actually is required. And then those 6 months I tried to understand ki isme kya hai is course ke andar. And then फिर वो पेपर निकल गया, उसके बाद फिर बाकी के पेपर्स आई स्टार्टेड स्टडीइंग, एंड देन मुझे ठीक लगा, वो इंटरेस्टिंग लगा, एंड देन दैट्स हाउ इट स्टार्टेड. आई डिडंट हैव अ प्लान जब स्टार्ट किया कि आई हैव टू फिनिश ऑल पेपर्स, कि मुझे एसोसिएट भी बनना है, मतलब कुछ भी प्लान नहीं था तभी. बस ठीक है, कुछ काम तो करना ही है, कुछ एटलीस्ट एंड ऑफ द डे यू हैव टू डू समथिंग, यूटिलाइज योर टाइम. So that way I started, and then with the correct mentorship and correct guidance, it went on well, and then luckily I didn't have to reappear for any exam, so that motivated me again, and today I'm here, I'm qualified, and that feels good. How it's ended is, you can see, I've cleared all the exams in 5 years. I don't want to set a benchmark ki 5 years mein sabko karna hai, but ek kar sakte ho. Aisa nahi hai ki actuaries banne mein 10 saal lagta hai ya 12 saal lagta hai. Agar aapko karna hai, dena exams, sab deke clear kar sakte ho. You can manage. Okay, so Anushka, I want to know something on the flow of giving the papers. Like jaise aapne bataya कि आपने स्टार्ट किया था CT3 से, आपने एंड किया अपने ऐसे पेपर पे, सो मेरे को एक बार ब्रीफली आपको फ्लो बताएंगे कि आपने कैसे कैसे पेपर्स दिए, एज फार एज यू रिमेम्बर. ओके, सो पहले आप स्टार्ट करते हो विद द CS एंड CM पेपर्स. जनरली इट्स आइडियली प्रेफरेबल आप यू गिव CS1 एंड देन CM1 एंड देन यू गो फॉर द CM2 एंड CS2 पेपर्स.
But this also depends on what term you're giving. If you're appearing in a longer term attempt, suppose April attempt, then you have a bigger portion of time. Then you can prepare for a paper called CS2 or CM2, or you can double up a paper if you want. But yeah, the normal flow is that you first finish your CS and CM papers. Meanwhile, in between, if you have time, you can double up with the CB 1, 2, 3 paper, or you can give the CB papers after finishing CMCS papers, because they might be comparatively easier for you. After that, you should move on to CP papers, which is the CP 1, 2, 3 exams. CP 1 is a long paper, requires a good amount of study. So plan that paper when probably in an April attempt, give a CP 1 paper. And CP2, CP3 are small papers you can give together in a shorter attempt or however your circumstances are. And after that, you can go for SP papers. You need to choose two SP papers and one SA paper. So after that, you can choose two SP papers. I would not recommend giving two SP papers together. There are people who give, but I will not recommend that, because that's like a specialization paper. There's a lot of technicality involved. So give one paper at a time and just understand, absorb the information, clear it, and then go for the others. Essay paper, just give enough time to study that paper and then move on. So you're finally done with all the exams. That's great. So Anushka, like, I have a lot of questions, so I'll be quick. And my next question to you is, like, you have been quite consistent in giving the exams. Like, I'm being very honest. Once the student, they start working, the touch which I maintain with the college student, we don't often talk, right? But still, the connection is there. So I want to know, like, what motivated you to give consistent exams? Like, what I feel is the most important thing in this course is not to give up. Like, be consistent. If you're having more pressure, then you can basically go for a smaller paper. If you don't have much commitments and the term is long, you can mix up two papers, or you can go for a longer paper. So how to be consistent? Like, what was in your mind? What goes on in your mind? Because I also know, and you also know, because I'm new to qualification and you have already qualified. So what we both know is that if you be consistent, then the course is not difficult. Cracking a single paper is not difficult. What is difficult is being consistent for the next 10 or 12 attempts. So what do you have to say about that? Right. So yes, there are times when you feel like, okay, let's skip this term. We shouldn't give an exam. You have a lot of college pressure. You have office pressure because of that. But just go for a lighter paper in those periods. Or what you can do is just go for a paper, study as much as you can, and go for that paper. Even if you don't clear the exam, you've at least learned something, and the next time you prepare for it, you will have to work less harder. So just go in with the mindset that okay, you learn something. Even if you don't clear it, it's fine. Just go for it and be consistent. Don't think about whether you'll pass or fail before, like, 6 months before giving the exam. If you're thinking about, I have these many commitments, what if I fail the exam? If you think about this, then you'll never be able to, you know, even start studying for the exam. So just go in. First, your first target should be to at least complete the syllabus, register for exams, and then when you're near to exams, at that point, you can think of how well you've studied, how you can now pass this exam. So yeah, just go in with that mindset that, okay, you'd have to give the exam, don't have to waste time. So Anushka, like, few years back, like, when I started training, there was a myth that there is a 1 crore package in actuarial science. And now, since we have 3 fellows and 3 associates, so you might be aware, like, what the job scenario is. So what is your take on that, and what are the salary prospects that one can expect once you qualify, and at the starter level, at the fresher level? Okay, once you qualify, and so you qualify by the time you have certain amount of work experience, generally
4 years, approximately 4 years of experience, 4.5 years of experience, you can expect a salary of 25 lakhs per annum to 30 lakhs per annum. And again, it depends on what company you're working on and what field you are in. So that determines your salary a lot and how well you have been with your performance. So, but yeah, generally your papers and work experience go hand in hand. If you just qualify with no work experience, you cannot expect this figure. So yeah. So it's what I would like to add to what Anushka said is that, see, एक एवरेज में अगर हम लोग पकड़े सो आप अगर किसी भी एक एक्सपीरियंस आदमी से पूछते हो जो क्वालिफाइड है तो 1 करोड़ तो नहीं है डेफिनेटली, 50 लाख भी नहीं है डेफिनेटली फ्रेशर लेवल पे. एक फ्रेशर क्वालिफाइड एक्चुअली जिसका 4 साल का या फिर 5 साल का एक्सपीरियंस है, बट 25 से 30 का फिगर कहीं नहीं है. तो ऐसा कोई कोर्स है ही नहीं जो आपको फ्रेशर लेवल पे 1 करोड़ का पैकेज दिलवा पाए. आप चीज समझ पा रहे हो? Like for example, I have been in this sector for the last 12 years. Like मैं शुरू से जब से मैंने होश संभाला मैं खाली पढ़ा रहा हूँ. So आप एक चीज समझो कि ऐसा कोई कोर्स अगर होता तो सब लोग वही कोर्स करते. But इसका ये मतलब नहीं है कि प्रोफेशन अच्छा नहीं है. प्रोफेशन में ग्रोथ बहुत अच्छा है, करियर बहुत अच्छा है, बहुत काम आ रहा है बिग फोर के पास में, इसलिए हमारे जैसे लोगों की दरकार पड़ रही है. IFOA ने एक डेटा रिलीज किया है, उनको उनको चाहिए बहुत सारे एक्चुअरीज. अभी हमारा इंडियन इंस्टीट्यूट कहता है कि उनको 25,000 एक्चुअरीज की दरकार है. उन्होंने एक ईयर कोड किया, आई एम नॉट वेरी श्योर अबाउट द ईयर, आप IEI का वेबसाइट जाके चेक कर सकते हो. सो लोगों को समझ आता है अब हमारा काम. पहले हम लोग खाली इंश्योरेंस सेक्टर से रिलेटेड थे, अब नॉन ट्रेडिशनल सेक्टर में हम लोग आ गए. लाइक वन ऑफ माई स्टूडेंट, शी इज इन अनुष्का's कंपनी ओनली, लाइक शी इज वर्किंग इन एरोस्पेस. So basically, मैंने जब उससे उनका काम समझा सो काफी नॉन ट्रेडिशनल सेक्टर्स में हमारा काम आ रहा है. बट पेपर प्रोग्रेस इज इम्पोर्टेंट. सो एक मिथ आज हम लोग ये ब्रेक कर रहे हैं कि अगर कोई भी ये आपको बोलता है कि नहीं यार इसमें तो बहुत फ्लैशी पैकेज है, तो ऐसा कोई प्रोफेशनल कोर्स में नहीं है. फ्लैशी पैकेज होता है इंसान के कैलिबर से, इंसान के मेहनत के लेवल से, इंसान का डिटर्मिनेशन, आपका क्या स्किल सेट है. नाउ टॉकिंग अबाउट स्किल सेट, अनुष्का, कैन यू टेल मी लाइक एक्सेल और आर तो आपने सीखा है इस कोर्स में, इसके अलावा क्या एक स्टूडेंट के पास में होने से वो फ्लरिश कर सकता है इस इंडस्ट्री में? अगर सॉफ्टवेयर्स का बात करें, एक्सेल यू विल यूज ऑन अ डेली बेसिस व्हेन यू आर वर्किंग. अलोंग विद दैट SQL इज आल्सो यूज्ड, एंड देन VBA एंड सम डेटा विजुलाइजेशन टूल्स लाइक पावर BI. सो companies now want to move in their tools from Excel to Power BI, so that because Power BI has better tools, better ways to look at certain graphs, and as actuaries you do a lot of analyze work, so that's something you should do. Other softwares which are like technical, they depend on what sector you're working on. So if it's life insurance, then you have profit model, profit, GGY access. But yeah, those softwares you can only learn after you start working. So yeah. Anushka, मैंने बहुत सारे students को सुना है जैसे they are from eco background or maths or stats background. अभी मैं BCom BMS का बात नहीं कर रहा हूँ, because BCom and BMS students are having low pressure in the college, so they can devote more studies to actuarial. So basically वो लोग करते नहीं है वो अलग बात है, but वो कर सकते हैं. So आपने एक मतलब बहुत ही रेप्यूटेड कॉलेज से आपने इको ऑनर्स किया, इफ आई एम नॉट रॉन्ग, राइट? सो एक फुल टाइम कॉलेज के साथ में वो प्रेशर हैंडल करना, सो कैन यू टेल मी लिटिल बिट अबाउट योर कॉलेज जगलिंग? लाइक वो जो था एक पीरियड था, एक फेज था, वो क्या होता है, मतलब वो कैसा होता है? राइट, सो आई वाज एट अ कॉलेज वेयर अटेंडेंस वाज मैंडेटरी, 90-95% अटेंडेंस. सो आई हैड आई यूज्ड टू गो टू कॉलेज ऑलमोस्ट एवरी डे बिफोर द पैंडेमिक स्टार्टेड. बट यस एवरी डे इफ यू गिव 1 or 2 hours टू स्टडिंग, इट्स नॉट दैट व्हेन, कभी तो होता ही हफ्ते में कि कॉलेज बंद होता है, उस दिन आप पढ़ सकते हो ज्यादा, उस दिन आप ज्यादा कोई क्लासेस देख लो या अगर आप ट्यूशन ले रहे हो तो. बट जस्ट हर दिन 2 घंटा 3 घंटा भी अगर आप निकाल सकते हो पढ़ाई के लिए, सो
दैट अगर आप मल्टीप्लाई करो कि अगर इफ यू आर स्टडिंग फॉर 4 months कंटिन्यूअसली लाइक दैट, सो दैट्स लाइक अ लॉट ऑफ आवर्स, लॉट ऑफ टाइम दैट यू आर गिविंग, एंड डेफिनेटली दैट्स इनफ टू प्रिपेयर फॉर अ सब्जेक्ट, प्रिपेयर फॉर एन एग्जाम. उसमें आप कर सकते हो, यू डोंट हैव टू सिट फॉर 6 hours और 7 hours एक दिन में. तो दैट्स नॉट रिक्वायर्ड इतना. यू कैन डू विथ जस्ट कंसिस्टेंटली हर दिन फ्यू आवर्स इफ यू गिव, हाउएवर यू कैन मैनेज. That will work. Consistency, Anushka, I remember, like, आप छोटी जगह से आते हो, ठीक है ना? I'm being very orthodox here. आप छोटी जगह से आते हो, तो मैंने देखा है कि हमारा जो बेस है, या फिर मान लो कोई भी, अगर मैं कहीं का भी बात करूं, जैसे मान लो किसी का कॉलेज अगर बॉम्बे में है, किसी का कॉलेज अगर दिल्ली में है, तो अगर बच्चों को 2 हफ्ते की भी छुट्टी मिलती, बिकॉज इट्स वेरी इंपॉर्टेंट टू टॉक ऑन दीज टॉपिक्स, लाइक आप कभी भी घर नहीं जाते हो, लाइक वो 3 साल मैंने बहुत कम देखा है. कोई अगर बहुत बड़ा फेस्टिवल है, मान लो दिवाली है, या फिर आप साल में 1 से 2 बार ही घर जाते हो, आपका मन तो करता ही होगा कि मैं घर जाऊं, बट यू वो जो एक माइंडसेट का जो गेम है कि यार माइंड को कैसे ट्रेन किया जाए, कि आज मैं देखता हूं 100 में 90 बच्चे घर जाते हैं, वो उनको छोटा सा भी एक टाइम फ्रेम मिलता है. मेरे को पता है मम्मी पापा एंड फैमिली इज वेरी इंपॉर्टेंट, बट आप जब घर से बाहर निकलते हो, आप यही सोच के निकलते हो कि मैं नाम कमाने आया हूँ यहाँ पर, मैं नाम कमाने आई हूँ. सो उस फेज के बारे में आप थोड़ा बताइए कि भाई आज जैसे आपका वर्क फ्रॉम होम है, आप घर से काम कर रहे हो, आपको आपको वो फ्लेक्सिबिलिटी है कि आपको ऑफिस से भी काम करना है और आप घर से भी काम कर सकते हो, तो वो जो आपका कॉलेज टाइम का जो फेज था, आपने अपने माइंड को कैसे ट्रेन किया उस टाइम पे? तो यस, गोइंग होम वाज अ वाज समथिंग जो आप वो ये कि आप दिमाग में एक चीज डाल लो कि आपको पढ़ना है, 3 घंटा पढ़ना है, उस दिन आपका कॉलेज नहीं है, आप अगर घर होके आ सकते हो. सो लाइक वेयर आई लिव्ड, माय होम वाज जस्ट 1 or 2 hours अवे. आई कुड गो देयर ऑन एवरी वीकेंड और एवरी लाइक आई कुड गो देयर फॉर सैटरडे संडे स्पेंडिंग टाइम ओवर देयर, बट आई डिडंट गो एट टाइम्स व्हेन आई न्यू कि मेरा क्लास मिस हो जाएगा या फिर मेरा कॉलेज मिस हो सकता है या पढ़ाई में प्रॉब्लम हो सकता है. तो तब आई डिडंट गो बिकॉज मुझे पता है कि ठीक है, मतलब कुछ टाइम के लिए है, आफ्टर 6 months और आफ्टर 2-3 months एग्जाम खत्म हो जाएगा, देन उसके बाद तो टाइम है, यू कैन डू एनीथिंग. सो फॉर 2-3 months अगर आप लास्ट ये एग्जाम आने के 3-4 months वाले टाइम पे इफ यू जस्ट कंट्रोल थोड़ा बहुत भी सेल्फ कंट्रोल, तो वो मैनेज हो सकता है इजिली. एंड देन तब आपको बस दिखता है कि ठीक है पेपर क्लियर हो जाए, वो ही है बस. नहीं, जैसे एक तो आपका जो घर है वो आपका कलकत्ता में है, बट स्टिल आप पीजी में रहते थे जो आपके शायद दादी का घर था, एंड एक जो आपके जहां मम्मी पापा रहते हैं दैट वाज आउट स्टेशन एज फार एज आई नो. सो बेसिकली आई एम टॉकिंग अबाउट दैट माइंडसेट, क्योंकि हमारे जो नॉर्थ ईस्ट साइड के बच्चे हैं, या फिर मान लो कोई भी, अगर मान लो महाराष्ट्र है तो मुंबई में एक हब है, वहां पर कोई पढ़ रहा है, तो जो एडजॉइनिंग जो एरियाज हैं, तो बेसिकली वो आपने अपने माइंड को जो ट्रेन किया, आपके माइंड में जो उस समय था कि नहीं यार मेरे को साल में एक ही बार जाना है, अगर 4 बार गई तो भी एक ही बात है, मैं एक बार गई, बिकॉज वी एज ट्रेनर्स वी ऑल्सो फेस अ लॉट ऑफ प्रॉब्लम एट दैट पॉइंट ऑफ टाइम. पूरा क्लास खाली हो जाता है, लाइक 50% ऑफ द क्राउड इज गॉन. सो हाउ टू ट्रेन योर माइंड एंड लर्न टू से नो. हाँ, तो यू कैन मैनेज इट कि साल में आपको 2 बार जाना है, एक आपका जो भी मेन फेस्टिवल है, सो फॉर अस इट्स दिवाली एंड होली, तो गो ड्यूरिंग दैट टाइम, कोई आपको मना नहीं कर रहा, तो बस. और अगर लंबा छुट्टी हो तो जाओ, और अगर जा भी रहे हो तो ऐसा करो कि क्लासेस अटेंड कर रहे हो प्रॉपरली, क्योंकि ऑनलाइन हो जाता है क्लास, तो ऑनलाइन अटेंड कर रहे हो, तो डोंट लूज टच विद इट. आप अपना बुक्स लेके जा सकते हो, अगर आप क्लासेस अटेंड करो, टेक योर लैपटॉप, एंड ज्यादा फ्रीक्वेंट विजिट्स करोगे तो फिर वही है कि दिमाग वो फिर डाइवर्ट होता रहता है बिटवीन 2 cities. तो जस्ट 2-3 festivals जो आपका इम्पोर्टेंट है, गो ड्यूरिंग दोज पीरियड्स. जरूरी नहीं है कि हर फेस्टिवल आपको सेलिब्रेट करना है, हर छुट्टी में आपको जाना है, तो उस टाइम पे जाओ खाली, और बाकी छोटा मोटा छुट्टी में यू कैन डू समथिंग वेर यू आर स्टेइंग, वहीं पे आप कुछ कर सकते हो. तो हाँ, मतलब जस्ट बी की मेन फेस्टिवल्स में घर जाना है, और बाकी में आप अपना मैनेज कर सकते हो. देखिए, मेनली ये इनको ये पर्सनल क्वेश्चन पूछने का मेरा रीजन ये था कि मैं आप लोग सबको बताना चाहता हूँ कि कंसिस्टेंसी कितनी बड़ी चीज है.
आज हमें तो यही लगता है कि चलो हम लोग बाहर चलते हैं, पार्टी कर लेते हैं, हुक्का पी लेते, दारू पी लेते, सिगरेट पी लेते हैं, तो बात यहां पर खत्म नहीं होती है कि भाई आपको ऐसा लग रहा है कि मेरा तो सिर्फ 2 घंटे का ही एंजॉयमेंट है, बट हर चीज को करने का एक करेक्ट टाइम है। आपका जब एग्जाम खत्म होता है ना, मैं एक एवरेज फेलियर स्टूडेंट का ग्राफ बता रहा हूं आपको, ठीक है? जब उसका एग्जाम खत्म होगा ना, एग्जाम्स आर नॉट गुड, वो हाईली मोटिवेटेड है एग्जाम के जस्ट नेक्स्ट डे कि मेरे को कुछ जीवन में करना है, एंड जैसे जैसे रिजल्ट पास आता है ना, वो मोटिवेशन जीरो हो जाता है। रिजल्ट इज अ फेल, मोटिवेशन भी जीरो है। अब वो 3 महीना फिर से वो स्लैक में चलेगा, एग्जाम खराब करेगा, बट ऐसा नहीं होना चाहिए। आप एग्जाम हाईली मोटिवेटेड दो, आप एग्जाम के जस्ट बाद 2 हफ्ते का छुट्टी ले लो, आप कुछ मत पढ़ो, फिर आप धीरे धीरे करके अपना स्टडी को रिवाइव करो, रिजल्ट भी आपका पॉजिटिव आएगा, एंड द ग्राफ शुड गो लाइक दिस, नॉट लाइक दिस, ठीक है ना? सो द मैक्सिमम एफर्ट दैट वी कैन टेक इज ड्यूरिंग बेसिकली एग्जाम के जो 1 महीना पहले का है ना, उस समय अपने को सबसे ज्यादा एफर्ट, सबसे ज्यादा एक्टिव। अनुष्का, इज इट ओनली स्टडीज? देख आपको क्या लगता है, आपका जो सक्सेस है, मैंने अगर मैं उसमें क्या, जैसे हम लोग कभी मैगी बनाते हैं तो उसमें बहुत सारा चीज डालते हैं तब वो मैगी अच्छा बनता है, राइट? ऑल ऑफ यू एग्री विथ मी? सो क्या एक सक्सेस में खाली पढ़ाई है कि उसमें और भी सारे फैक्टर्स हैं? मतलब क्या है वो जो एक मार्क्स आता है, मैं आई एम नॉट टॉकिंग अबाउट मार्क्स, बिकॉज ये अनुष्का को भी पता है, मेरे को भी पता है कि यार मार्क्स बहुत ज्यादा अब मैटर नहीं करता आज की दुनिया में। मैटर ये करता है कि आपका क्या नॉलेज लेवल है, ठीक है ना? तो इसीलिए कभी भी आप देखो, अगर हम लोग डालते तो सारे बच्चों का समान मार्क्स डालते हैं, ऐसा नहीं कि भाई जो फर्स्ट आया उसका फोटो के साथ में, वैसा नहीं। पास मींस पास, फेल मींस फेल, इवन इफ द पास इज 60, 59 मींस फेल। तो अनुष्का आप ये बताइए कि सक्सेस के लिए क्या क्या फैक्टर्स हैं, जो आप रैंक कर लो, आप टॉप 5, आप 1 मिनट का समय ले लो, आप टॉप 5 सक्सेस फैक्टर्स हमें बता दें। ओके, टॉप 5 सक्सेस फैक्टर्स कुड बी, फर्स्ट ऑफ ऑल आप हार्ड वर्क कर रहे हो, सेकंड आप एक अपने आप पे बिलीफ रख रहे हो कि यू कैन डू इट, थर्ड आप ये है कि एक डिसिप्लिन है आप में, डिसिप्लिन कंसिस्टेंसी, कि आपको डेली जो आप कर रहे हो आपको वो करना है, यू नॉट स्किपिंग एनी डे, इफ यू आर स्किपिंग यू मेक इट अप आफ्टर अ फ्यू डेज, फोर्थ कुड बी दैट यू आर हैप्पी, यू स्टे मोटिवेटेड ऑल द टाइम, इवन इफ यू फील डीमोटिवेटेड, अगर आप यू कांट पुश योर सेल्फ, टेक एक्सटर्नल मोटिवेशन, वो भी हेल्प करता है, सो दैट कुड बी वन फैक्टर. अनादर फैक्टर इज बैलेंसिंग आउट थिंग्स, कि ये भी नहीं कि पढ़ रहे हो तो पूरा टाइम पढ़ ही रहे हो, कुछ और काम नहीं कर रहे हो, तो हाँ ठीक है, आप एग्जाम का 1 मंथ पहले आप सिर्फ पढ़ाई पे फोकस कर सकते हो, बट अपार्ट फ्रॉम दैट उसके अलावा बाकी टाइम बैलेंस आउट कर सकते हो विद योर टाइम. आई नॉट से एकदम सोशल मीडिया बंद कर दो, कुछ ये सब बंद कर दो, वो भी नहीं है, बैलेंस आउट योर टाइम, वरना एक ही चीज पे करोगे तो वो बोर हो जाओगे, तो बैलेंसिंग थिंग्स इन योर लाइफ. अनुष्का, व्हाट वाज योर फेवरेट पास्ट टाइम? लाइक आप जैसे आपका लास्ट 5 इयर्स में मतलब आप पढ़ाई के अलावा, कॉलेज के अलावा, काम के अलावा, व्हाट इज योर फेवरेट पास्ट टाइम? So I used to kind of spend time with my sister, तो मेरे को वो ज्यादा अच्छा लगता है, एंड आई एम अ पर्सन हु लाइक्स टू स्लीप अ लॉट, तो मुझे जितना अगर टाइम मिल सकता है तो आई स्लीप, आई कैच अप ऑन स्लीप, थोड़ा बहुत इफ आई फाइंड टाइम आई गो आउट, सो या बैलेंसिंग ऑल द थिंग्स, फैमिली फ्रेंड्स, स्लीप स्लीप इज ऑल्सो इम्पोर्टेंट, सो या. अनुष्का, लेट्स टॉक अबाउट जॉब्स। जो भी यंगस्टर्स है यहाँ पर, जो 3rd ईयर में है, 2nd ईयर में, वो मंत्रा क्या है कि अगर कोई करे, मैंने आपको ऐसा क्या लगता है कि अगर आपको 2nd ईयर में ये बात पता होती जॉब्स के रिगार्डिंग तो अच्छा होता यार। मतलब आपको भी तुरंत जॉब मिला, बट यार अगर मेरे को ये कोई 2nd ईयर में बता दिया होता है, फिर ये कोई शुरू से पता होता ना, तो मैं और अच्छा कर सकती थी। वो सबके मन में हिचक रहता है, तो वो क्या है? राइट, सो जॉब
और जब भी स्टार्ट कर रहे हो डोंट बी इन अ हरी कि आपको जो भी फर्स्ट जॉब मिला आप उसमें घुस गए. दिस इज समथिंग व्हिच इफ समवन टोल्ड मी दैट वुड हैव बीन गुड. नॉट द फर्स्ट जॉब दैट यू फाइंड इज समथिंग यू शुड गो इनटू. एक्सप्लोर अदर ऑप्शंस क्योंकि एक्चुअली इसमें स्पेशली फर्स्ट जॉब में आप जो भी एरिया में काम करते हो वो जनरली आपका वो आपका पाथ बन जाता है फॉर फ्यूचर. इफ यू आर वर्किंग इन अ पर्टिकुलर डोमेन यू विल चूज द स्पेशलाइजेशन सब्जेक्ट्स इन दोज डोमेन्स ओनली एंड देन आपका वर्क एक्स भी उसी एरिया में बिल्ड होता है. सो टॉक टू पीपल अबाउट व्हाट डोमेन यू वांट टू गो इनटू बिकॉज नॉट जस्ट फॉर गिविंग एग्जाम्स फॉर वर्किंग एज वेल चूज अ डोमेन जहाँ पे talk to all the people who are working in their domains. Talk to them and analyze ki aapko kis domain mein ghusna hai. Tabhi aap ghuso, aapko us domain ka job mil raha hai. Don't enter just thinking ki chalo ye company pe acha hai, you're getting a job and then just entering into it for the sake of entering. Don't do that. Anushka, like ek main aapse matlab partially sehmat hu is cheez mein. तो मैं आपसे ये क्वेश्चन करना चाहूंगा कि जैसे मान लीजिए एक स्टूडेंट है, ठीक है, तो वो अभी इकोनॉमिक्स करके ग्रेजुएट हुआ है एंड उसके पास 6 पेपर्स हैं, ठीक है. सो लाइक आप मेरे को ये एक्सप्लेन करिए कि अगर मान लीजिए फॉर एग्जांपल एक बच्चे के पास में दो तीन, जो आपने कहा कि दो तीन आप एक्सप्लोर करो, सो प्रैक्टिकल सिनेरियो ये बनता है कि जब बच्चा ग्रेजुएट हो रहा है उसके मन में एक डर है. डर क्या है कि व्हाट इफ आई एम अनप्लेस्ड, बिकॉज आपको भी ये चीज पता है कि थोड़ा अनस्ट्रक्चर्ड है इसका जो प्लेसमेंट है. लाइक IFOA डज नॉट डायरेक्टली डू समथिंग फॉर द कैंडिडेट्स एंड IAI इज ऑन द प्रोसेस ऑफ डूइंग इट. एंड कुछ कुछ जॉब प्लेसमेंट्स ऐसे होते हैं जो उनके जो मेंबर्स हैं उनको ही दिखता है. जैसे आई एम अ मेंबर ऑफ IAI तो मैं अपने पोर्टल पर जाके वो चीज देख सकता हूँ. सो आई एम कीपिंग अ प्रैक्टिकल सिनेरियो कि बच्चा जब थर्ड ईयर में, तब से कंपनीज आना चालू होती है जो कंसल्टिंग कंपनीज है, जो बिग फोर कंपनीज है, या फिर मान लीजिए जो बड़ी बड़ी कंपनीज है जैसे कि स्विस आरी है. सो दीज कंपनीज स्टार्ट लुकिंग आउट फॉर द कैंडिडेट्स व्हेन दे आर इन थर्ड ईयर, करेक्ट. सो नाउ द कैंडिडेट इज सिटिंग फॉर 4 to 5 अपॉर्चुनिटीज. सो किसी का ड्रीम कंपनी है एक्स वाई जेड एंड कंपनी. सो आपके अकॉर्डिंग वहां पर कैंडिडेट को क्या करना चाहिए कि अगर मान लो ड्रीम कंपनी नहीं लगा, बिकॉज व्हाट यू सेड इज एब्सोल्युटली करेक्ट कि जो आप एक बार सिलेक्ट करते हो वो आपका पाथवे बनता है. आप एक बार उसमें, फॉर एग्जांपल आपको पसंद है लाइफ, बट आपको लाइफ में इंटरव्यू क्रैक नहीं हो रहा है, आप GI कंपनी में आपको मिल गया, तो उस सिनेरियो में आप समझ पा रहे हो मैं आपसे क्या क्वेश्चन, तो उस सिनेरियो में आप क्या गाइड करना चाहेंगे हमारे स्टूडेंट्स को. So in that case, if you wanted the job कि आपको ये चाहिए, you are afraid of the uncertainty कि आपको बाद में नहीं मिला, मान लो ये आपने छोड़ दिया फिर बाद में भी कुछ नहीं हुआ, so this can be somewhat ethically wrong that you go into that company and then if it's a consulting company then you can probably switch, क्योंकि आप consulting में switch कर सकते हो आराम से. You can tell about your interest to your manager. And they'll be more than willing because आप fresher stage में हो तो वो आपको more than willing होंगे to get you a switch after you're inside the company. और अगर आप उस company में, अगर आपका core companies है तो जिसमें आप switch internally तो नहीं कर सकते, उसमें आप फिर मतलब आपका mind decide होना चाहिए कि मेरे को इसमें जाना है. तो mind decide हो गया फिर तो it's up to you कि आपको मान लो 6 महीना बाद भी आपका डिजायर्ड कंपनी में जॉब मिल रहा है तो आप एक बार के लिए करंट वाले को छोड़ के उस पर जा सकते हो. बट या यू शुड हैव अ माइंडसेट क्लियर. ऐसा नहीं कि 2-3 साल 4 साल के बाद समझ आ रहा है कि ये तो करना ही नहीं है ये काम तो मेरे. दैट्स एब्सोल्युटली करेक्ट. एक बात जो आपने एकदम सही कही वो मैं उससे 100% सहमत हूँ कि व्हाट शी मीन्स इज आप रश मत करो. लाइक आप पहले, आपने अगर उनकी बात को एकदम गौर से सुना होगा तो व्हाट शी मीन्स इज कि आप पहले बात करो लोगों से, ठीक है ना, जो लोग ऑलरेडी इंडस्ट्री में हैं, आप समझो कि वो क्या काम करते हैं, आपका भी एक इंटरेस्ट डेवलप होगा. फॉर एग्जांपल आई पर्सनली आई एम अनबायस्ड, क्यों, क्योंकि आई नो GI एंड LI बोथ ऑन द सेम लेवल. सो आज आई एम इनडिफरेंट कि भाई मेरे को एक्सपीरियंस चाहिए तो मैं लाइफ में भी जा सकता हूं, मैं GI में भी जा सकता हूं, ठीक है ना, मेरे को वैसा नहीं है. बट हाँ मैम, शिवांगी मैम, तो शी इज मोर इंक्लाइन टुवर्ड्स GI,
सो व्हाट शी मीन्स, पहले बात करो कि क्या क्या डिपार्टमेंट्स होते हैं, आप अपना थोड़ा रिसर्च करो. जस्ट मतलब एक ऐसा नहीं होना चाहिए कि भाई आपको 6 महीना बाद, साल भर बाद जाके लगे कि यार ये तो मेरे को नहीं करना था. बिकॉज एक कंपनी के अंदर भी बहुत सारे टीम्स होते हैं. चलो टीम तो अनुष्का कैन बी से दैट टीम्स रोटेशन में मिलते हैं, कि जैसे फॉर एग्जाम्पल आपने 2 साल कोई एक डिपार्टमेंट में काम किया एंड देन आप दूसरे डिपार्टमेंट में, इज दैट पॉसिबल कि एक एक कंपनी में जो डिपार्टमेंट्स है? Yes, almost all the consulting companies have this rule of rotating internally in a span of 2 years. And अगर आपका कुछ और wish है, desire है, अगर opportunities है, तो आप manager से बात करके पहले भी rotate करवा सकते हैं. But that flexibility is there. देखो ये आप now she also pointed out one more thing that I would like to point out is कि आपके risk के ऊपर में है कि आप कितना रिस्क लेना चाहते हो. आज जैसे मान लो अगर कोई मिडिल क्लास का है और उसको ये लगता है कि नहीं यार मेरे को तो जॉब में लगना ही है. सो व्हाट एडवाइस आई वुड लाइक टू गिव इज कि एक बार आप अगर चालू करते हो, ऐसा नहीं कि भाई आप उसमें रह गए, आप एक्टिवली ढूंढो, आप देखो कि भाई और क्या बेटर अपॉर्चुनिटीज मेरे को मिल सकता है. एंड देन बेसिकली आप 2-3 महीने में, बिकॉज देखो मैं इतना सारा जॉब्स रिलेटेड अभी काम करता हूं ना, ऐसा नहीं कि भाई आज आपने सोचा और कल आपके हाथ में ऑफर होगा. वो एक प्रोसेस है, वो एक पूरा प्रोसेस है. मिनिमम मैं आपको बता रहा हूं 2 महीना लगता है उस प्रोसेस में. अगर आप एक कंसल्टिंग कंपनी का बात करोगे तो 3-4 महीना भी लग सकता है. और अगर आप देखोगे कोर कंपनी में थोड़ा इमीडिएट रिक्वायरमेंट आता है कि भाई आज रिक्वायरमेंट आया है एंड आपको 1-2 हफ्ता के अंदर ज्वाइनिंग है. सो कोर इज मोर कि भाई फटाफट वाला एम्प्लॉयमेंट. बट यस वन थिंग कि भाई आप देखो, आप बात करो. सो अनुष्का लाइक एक जो फर्स्ट जॉब जो होता है, जो आपने पॉइंट आउट किया, कौन कौन से ऐसे फील्ड्स हैं जो मेजर फील्ड जिनके बारे में आप बोलना चाहोगे कि भाई हमारे जो आज हमारे व्यूअर्स हैं वो रिसर्च करें, और जो आपको लगता है कि यार ये सब फील्ड्स में आप देख सकते हो? ओके, सो जनरली आपका कंपनीज में आप जॉब जो करते हो, इट्स रिलेटेड टू लाइफ इंश्योरेंस, जनरल इंश्योरेंस, पेंशन. देन देयर आर सर्टेन कंपनीज जहाँ पे आपका प्रोजेक्ट एवरी 6-7 मंथ्स में जैसे चेंज होता रहता है, दोज आर प्योर कंसल्टिंग कंपनीज. तो अगर वैसा भी आपको चाहिए तो दोज कंपनीज आर ऑल्सो देयर. सो जनरली दीज आर द एरियाज. देन देयर इज समथिंग जो थोड़ा नॉन ट्रेडिशनल है, जिसमें आपका इन्वेस्टमेंट बेसिस कुछ आ जाता है, जहाँ पे नॉन ट्रेडिशनल हो गया. बट अगर आपको इसमें जाना है तो फिर आप इंश्योरेंस वाले पार्ट में मत घुसो. अगर आपको पता नहीं है तो आप वैसे में घुसो जिसमें आपका 6-7 मंथ्स में या 1 ईयर में प्रोजेक्ट चेंज होता है, यू मूव फ्रॉम प्रोजेक्ट टू प्रोजेक्ट. सो यू कैन ट्राई दैट. लाइक अनुष्का, सिंस यू आर इन LI, आई विल टॉक अ फ्यू 1 or 2 क्वेश्चन. आई विल टेक ऑल द क्वेश्चंस एट द एंड ऑफ द सेशन, सो डोंट वरी. ओके, so Anushka is here with us for the next 30 minutes, I guess. So Anushka, since you are in LI, I'll talk specific to LI. Like, can you name and tell us something about the departments and what the work in LI is all about in a nutshell? So life insurance maybe there are teams. So there is a modeling team where एकदम सिंपल वर्ड्स में बात करें तो यू बिल्ड अ मॉडल जिससे आप रिजर्व्स कैलकुलेट कर सकते हो. तो वो लाइव एक मॉडल बनेगा जिसमें प्रोजेक्शन होगा फॉर द नेक्स्ट 20 इयर्स. तो वो मॉडल बनता है, एक्सेल में भी बनता है, एंड देन स्पेसिफिक सॉफ्टवेयर लाइक आई सेड अर्लियर प्रॉफिट मॉडलिंग, प्रॉफिट में बनता है. सो मॉडलिंग का एक टीम होता है. देयर इज अ वैल्यूएशन टीम, जो लोग जो मॉडल पे काम करते हैं बाकी का वैल्यूएशन नंबर सारे निकालते हैं. एक टीम होता है जो एक्सपीरियंस एनालिसिस करता है, विच आई एम डूइंग राइट नाउ, जिसमें आपके मॉडल में जो अजम्पशन जा रहे हैं, फॉर एग्जाम्पल एक्सपेंस कितना रुपया होना चाहिए, इन्फ्लेशन कितना परसेंटेज होना चाहिए, तो वो नंबर कहाँ से आएगा, तो वो एक्सपीरियंस एनालिसिस होता है उसका. वो एक टीम होता है. देयर इज अ रिपोर्टिंग टीम, क्योंकि जैसे इंडिया में बात करें तो देर आर लाइफ इंश्योरेंस कंपनीज जिनका रिपोर्टिंग डेडलाइंस होता है. तो वो रिपोर्टिंग डेडलाइंस उनको गवर्नमेंट को या एक्सचेंज को कुछ नंबर सबमिट करने होते हैं, तो वो एक्चुअल रिपोर्ट्स सबमिट होते हैं. तो उस रिपोर्ट्स में जो नंबर होते हैं वो एक्चुअरीज कैलकुलेट करते हैं, दे डू ऑल द रन्स कैलकुलेशंस. तो देयर इज अ रिपोर्टिंग टीम, देयर इज अ प्राइसिंग टीम,
which does all of the pricing work. So yeah, these are the major fields. There's a solvency team where basically solvency is company ke paas kitna funds hai to sustain any adverse circumstance or any to meet their liabilities. So unka paas kitna paisa pada hua hai to taki wo apne liabilities ko meet kar paaye. तो उसके लिए एक टीम होता है जो सॉल्वेंसी रेशियोज, बिकॉज ये रेगुलेशंस के थ्रू इट्स मैंडेटरी, सो सॉल्वेंसी रेशियोज कैलकुलेशन प्रोडक्शन का एक टीम होता है. सो या दीज आर द मेजर टीम्स. ओके, सो अनुष्का, लाइक आई लाइक टू आस्क, लाइक नाउ यू डोंट हैव एनी मोर एग्जाम्स टू गिव, सो व्हाट्स योर प्लान? लाइक अब अभी आपका दिन का 2 घंटा जो आप कल तक पढ़ रहे थे अब आपको नहीं पढ़ना पड़ेगा, तो what's the plan now? So I want to explore the fields. Like I said, you life may be kafi fields hai. I have worked in just 2 fields for brief amount of time. There are a lot of fields that I want to explore. Because jab tak aap sare fields explore nahi karoge tab tak aapko pura working samjhega nahi company ka. So my plan is to explore the fields right now, get a depth that comes with time, but yeah, learn and explore the fields so you can understand how a company actually works. What is your day life like? How does a life of actually look like? Any major changes or like what's your routine daily nowadays? It's quite chill at the moment because I was waiting for the results until a week ago to plan anything. Just this week was something where I experienced the feeling of not having to study. Now it's like you have a lot of time in hand. You feel like, once you don't have to give exams, then you realize you have 2-3 hours extra in a day. But then also that leads to some amount of work pressure because there are people around you who are taking the study leaves, who are doing their studying. So you have to catch up on their work. The work grows definitely, and expectations from you grow once you qualify. Like I don't know how much you will be satisfied with my once I attained my first qualification in 2020, I qualified CA in my 4th attempt actually. So you mentioned that expectation word, right? It's actually correct. Jab tak aap exam ki cycle se nikloge nahi na, tab tak aapko wo samajh bhi nahi aayega. Matlab exam ka jo cycle hai na, wo aisa hai ki bhai aapka, jise what she mentioned ki bhai मेरा एग्जाम खत्म हुआ, अब उसको ये जब रिजल्ट में पास देखा ना, अब उसको ये है कि भाई अब नेक्स्ट पेपर का मेरे को जेरोक्स कराना है, फिर नेक्स्ट पेपर का मेरे को नोट्स इकट्ठा करने हैं, मेरे को गाइडेंस लेना है. बट नाउ शी रियलाइज कि नहीं यार अब खत्म, अब बस. तो बेसिकली द डे आई क्वालिफाइड एज अ सीए, लाइक माई एक्सपेक्टेशन फॉर माई सेल्फ इट चेंज्ड एंड इट हैपेंस. लाइक आप फिर ना यार आपको लगे कि यार अब ये नहीं यार, अब कुछ अलग कुछ बड़ा करने का है. तो इवन अनुष्का इज एमिंग टुवर्ड्स द एंटरप्रेन्योरशिप. लाइक आई हैव सीन वेरी वेरी फ्यू स्टूडेंट जो लोग मेरे को ये आके बोले हैं कि सर मेरे को तो बिजनेस करना है, मेरे को तो बिजनेस करना है इन द लॉन्ग रन. आज से ठीक 10 साल बाद, 15 साल बाद आई एम सीइंग माई सेल्फ एज अ एंटरप्रेन्योर. तो इवन मतलब वो जो एक्सपेक्टेशन है ना आपका अपने से बहुत चेंज हो जाता है. आपको लगता है कि नहीं यार अब मैं क्वालिफिकेशन अटेन किया है, अब मेरे को सोसाइटी को कुछ गिव बैक करना है, मैंने इतना लिया है सोसाइटी से, अब तो वो डेवलप होता है. प्लस आप मतलब आपको ये रहेगा कि आपका गोल्स, बेसिकली मैं बोलूंगा आपका गोल्स लाइफ में पूरा चेंज हो जाता है. मतलब क्योंकि कल तक जो आपके लिए सपना था आज तो वो बन गया ना. आज जिसका एक भी पेपर बचा है, आज जैसे मेरा 2 पेपर बचा है, मेरे मन में क्या है आपकी बार मेरा निकल जाए, आपकी बार मेरा निकल जाए. बट वो निकल गया ना, फिर अब तो कोई गोल नहीं, अब तो पूरा गोल पूरा गेम प्लान दोबारा सेट होता है कि यार अब मेरे को 2 साल में यहाँ जाना है, 5 साल में यहाँ जाना है, 10 साल में यहाँ जाना है. समझ रहे हैं?
तो वो साइकिल से निकलना बहुत जरूरी है। साइकिल से एक क्वेश्चन मेरे पास में आया कि आपने बहुत कंसिस्टेंटली एग्जाम दिया है और इंडस्ट्री में एक ऐसा बज है ओवर क्वालिफिकेशन का जो मैंने कभी नहीं देखा और किसी कोर्स में मैंने नहीं देखा। मैंने कभी ये नहीं देखा कि भाई जो बच्चा ग्रेजुएशन में सीएफए कर रहा है उसको ये बोला जाता है कि भाई तू जॉब के संग कर। तो हाउ सेटिस्फाइड आर यू विद दिस टर्म एंड ऐसा कुछ होता है क्या मतलब? ओवर क्वालिफिकेशन फर्स्टली वो वर्ड तब यूज किया जाता है जब लेट्स से यू हैव जीरो एक्सपीरियंस ऑफ वर्किंग एंड यू हैव 10 पेपर्स क्लियर्ड एंड यू आस्क फॉर अ सैलरी व्हिच इज इक्विवेलेंट ऑफ समवन हैविंग 3-4 years ऑफ एक्सपीरियंस विद 4-5 पेपर्स. सो यू एक्सपेक्ट कि यू हैव मोर पेपर्स, यू शुड बी ट्रेड इक्विवेलेंट. So then the company will say that you are kind of overqualified to expect this amount of salary because you don't have the work experience. तो वे ओवरक्वालिफिकेशन तभी आता है जब आप वो सैलरी का डिमांड करते हो या वो पोजीशन डिमांड करते हो जो एक एक्सपीरियंस के साथ ही आएगा. वो पेपर्स आपने क्लियर कर लिया तो क्वालिफाई हो गए तो आपको वो मैनेजर बना देंगे या डायरेक्टर बना देंगे, वो चीज नहीं है. अगर आप वो चीज समझ रहे हो देन आपको ये ओवर क्वालिफिकेशन वाला चीज आपको समझ आएगा कि ओवर क्वालिफिकेशन तब कुछ नहीं है. लेट्स से इफ नाउ आई गो दैट आई हैव क्वालिफाइड सी, मुझे मैनेजर बना दो या फिर मुझे कुछ बना दो, देन दे विल से यू आर ओवर क्वालिफाइड बिकॉज आप क्वालिफाइड तो हो बट आपके पास उतना एक्सपीरियंस नहीं है. यू डोंट हैव 10 years ऑफ एक्सपीरियंस सो वी कांट गिव यू दैट पोजिशन. देन द ओवर क्वालिफिकेशन थिंग कैन कम इन. बट इफ यू अंडरस्टैंड कि योर वर्क एक्सपीरियंस एंड योर एग्जाम स्टडीइंग गो हैंड इन हैंड देन दिस विल नॉट ट्रबल यू. उसका वाइल हंटिंग फॉर अ जॉब लाइक मेरे को आप एक प्रोसेस बता सकते हो लाइक कि वो क्या प्रोसेस होना चाहिए जिससे रिजल्ट्स डेफिनेटली मिलते हैं? मतलब आज जैसे कोई एक सेकेंड ईयर का स्टूडेंट है उसको उतना आइडिया नहीं है कि भाई मैं जॉब कैसे क्या कहाँ पर कौन कौन सी, तो मतलब क्या वो रहता है मतलब जॉब के लिए? तो सबसे पहला तो एक लिंक्डइन अकाउंट बनाओ अगर नहीं है. लिंक्डइन अकाउंट बनाओ, टॉक टू पीपल हु आर इन योर कम्युनिटी. एक्चुअल कम्युनिटी में आप कनेक्शंस बिल्ड कर सकते हो. नाउ डेज देर आर रिक्रूटमेंट कंपनीज जिनको आप बस अपना इंफॉर्मेशन दे दो, दे विल कम अप टू यू, दे विल टेक ऑल योर इंफॉर्मेशन दैट यू आर अ फ्रेशर, यू विल ग्रेजुएट नेक्स्ट ईयर, यू आर लुकिंग फॉर एन इंटर्नशिप, दे विल गो टू कंपनीज एंड टॉक अबाउट यू. सो द थिंग इज आप अपना इंफॉर्मेशन उन तक कैसे पहुंचा सकते हो. देर आर कंपनीज, देर आर सर्टेन एम्प्लॉइज जो लिंक्डइन पे पोस्ट करते हैं उनके कंपनी में ओपनिंग्स होते हो. सो द आइडिया इज कि आप कोई सोशल मीडिया पे आप अगर आप बता अगर आप फॉलो करते हो ऐसे लोगों को तो आपको नोटिफिकेशन आ जाएगा. इफ दे हैव अ पोस्टिंग, इफ यू देर आर सम पीपल हु ऑल्सो रेफर इन अ कंपनी तो आप रेफरेंस ले सकते हो उन लोगों से, दे कैन हेल्प यू. एंड देन आफ्टर एक बार आपका सीवी कंपनी के अंदर चला जाता है देन इट्स ऑल योर मेरिट. आप अगर अच्छे से इंटरव्यू देते हो, आपका आपका नॉलेज इज अप्रोप्रिएट, यू नो द बेसिक सॉफ्टवेयर, यू आर विलिंग टू लर्न, यू कैन डेफिनेटली गेट योर जॉब. इट्स नॉट डिफिकल्ट थिंग. अनुष्का लाइक एज यू मेंशन्ड कि आई गेस आपने कोई भी पेपर एक बार फेल नहीं हुआ ना, राइट? यू हैव डन इट ऑल इन फर्स्ट अटेम्प्ट। एंड मतलब मैं वो प्रोसेस समझ रहा था कि जिस प्रोसेस से आपको कंसिस्टेंटली रिजल्ट्स मिले हैं, हार्डवर्क ठीक है, पढ़ना भी ठीक है, बट हम लोग ने देखा है कि भाई हमारे फ्रेंड्स भी पढ़ते हैं बट वो मेहनत कर रहे हैं बट उनका 1 नंबर 2 नंबर 3 नंबर से रुक रहे हैं, ठीक है। सो वो जो बेसिकली प्रोसेस है जिससे आपको एक 100% का स्ट्राइक रेट मिला है, वो प्रोसेस के बारे में हमें थोड़ा बताइए। सो इट्स वन फैक्टर कुड बी लक. हर बार ऐसा नहीं होता है कि आप मतलब होता है बहुत जन होते हैं कि दे नो एवरीथिंग, दे नो मोर देन द पर्सन हु इज पास्ट, बट फिर भी उनका एग्जाम नहीं निकलता बिकॉज एग्जाम क्लियर करने के लिए देयर इज अ टेक्निक. इवन इफ यू हैव ऑल द नॉलेज, इफ यू कांट प्रोड्यूस इट इन द पेपर द वे दे वॉन्ट तो आपको उसमें मार्क्स वो नहीं देंगे. मतलब अंडरस्टैंड दैट जो भी है यू हैव टू राइट इट अकॉर्डिंग टू वॉट दे वॉन्ट. सो
One tip could be to go through the examiner's report, see how they want to see your answers. If you can, then go for certain mock tests where you can evaluate yourself, because getting the knowledge and appearing in the exam, writing it in a way that you can score marks, that is different. So you need to have that skill of getting of being able to write in a way that will fetch you marks. Marks ke bare mein soch rahi hu, but that is also something you need to learn agar aap padh rahe ho to. Okay, so Anushka, like maine bahut sare students, ye mera last question rahega, uske baad mein I will open the house for questions. So like mere paas bahut message aata hai ki sir main working hu, मैंने 5 साल पहले अपना लास्ट पेपर दिया था, मैंने 2 साल पहले अपना लास्ट पेपर दिया था, मेरा 3 साल से पेपर नहीं निकल रहा है, ठीक है, मेरे सिर्फ 2 एग्जाम्स बचे हैं, आप बताइए कि मैं क्या करूं, इतना वर्क प्रेशर है. तो इन लोगों को आप क्या एडवाइस देना चाहोगे? लाइक एडवाइस तो वही, आज जैसे मैं आपको एक एग्जाम्पल देता हूँ, आप दो टाइप के लोगों से लाइफ में एडवाइस ले सकते हो. एक, जैसे मान लो अगर मैं क्वालिफाइड सीए हूं ना, तो आप मेरे को पूछोगे सीए कैसा कोर्स है, मैं आपको बोलूंगा बहुत अच्छा कोर्स है यार, तू कंप्लीट कर, बहुत प्रोस्पेक्ट्स है. बट आप एक ऐसे लोग से पूछोगे जो सीए इंटर क्लियर अनफॉर्चुनेटली क्रैक नहीं कर पाया, वो बोलेगा यार मत कर, जिंदगी खराब हो जाता है. फिर जो सीए फाइनल क्रैक नहीं कर पा रहा है, वो आपको बोलेगा मत कर यार, बहुत झमेला है, जिंदगी खराब हो जाता है, 6 साल हो गया बट डिग्री. समझ रहे, तुम कैसा टाइप का लोग से एडवाइस लेते हैं वो बहुत जरूरी है लाइफ में. आई एम बीइंग वेरी हार्श विद माय वर्ड्स. देखो, सबको सक्सेस नहीं मिल सकता है ना, कोर्स तो प्रोफेशनल है, और प्रोफेशनल कोर्स में खाली तुम लोग का नॉलेज लेवल टेस्ट नहीं होता है, तुम्हारा स्पीड टेस्ट होता है, तुम्हारा दिमाग का टेस्ट होता है, तुम्हारा डिसिप्लिन का, तुम्हारा स्लीपिंग, ईटिंग, हर एक चीज का वो टेस्ट है. तभी एक मेहनत से एक प्रोफेशनल बनता है, वो डिग्री इतना आसान से नहीं आता है, ठीक है. और ऐसे नहीं कि डिग्री आ गया तो लाइफ में सारा प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा. ऑफिस में कितना पॉलिटिक्स होता है पोजीशन को लेके, फिर नया जॉब अगर लेना है तो, समझ रहे, बहुत सारा इसमें झोल है लाइफ में. तो अनुष्का, आप उन लोगों को क्या एडवाइस देना चाहोगे जो कहीं ना कहीं अटक रहे हैं? मतलब वो आपने जो टेक्निक की बात की वो तो हम समझते हैं, बट एक है कि ना यार, मान लो अब उनका नहीं हो रहा है, तो उन लोगों को आप क्या एडवाइस देना चाहोगे? मतलब आप एक तरीके से सोच सकते हो कि आपको वो, आप पहले तो एज यू सेड टू टाइप ऑफ पीपल, एक जो आपको नेगेटिवली नेगेटिव बताएगा और एक आपको पॉजिटिव बताएगा. सो जैसे एक्चुअली इसमें देयर इज अ पेपर CP1 जो बहुत लंबा मानते हैं लोग, और बोलेंगे कि एक बार में नहीं निकलता है. सो वो ये कि आप उन लोगों से बात करो जिनका निकला है, वो आपको बोलेंगे कि नहीं, इट्स अ मिथ, ऐसे कुछ नहीं है, निकल जाता है. तो उन लोगों से बात करो, उनसे बात ही मत करो जो बोलते हैं कि नहीं नहीं निकल रहा. आप अपने इन एंड अराउंड देखोगे लोगों को कि वो लोग बहुत टाइम से पेपर को निकालना चाह रहे हैं बट निकल नहीं रहे. तो टॉक टू पीपल, मतलब वो ये कि आप अपना माइंडसेट को सही रखोगे, आप अपना जो भी अटेम्प्ट दे रहे हो उसमें अपना 100% दे रहे हो कि आपके अकॉर्डिंग, बिकॉज यू कैन ऑलवेज सेल्फ असेस. ये हम अपने आप से ऐसे छुपाते हैं कि हम पता नहीं है, बट यू कैन ऑलवेज सेल्फ असेस कि आपने मॉक अगर लिखा है तो यू कैन सेल्फ असेस, आपको समझ आ जाता है कि इस पेपर में पास होगे कि नहीं होगे. सो व्हेन यू सेल्फ असेस देन एक्सेप्ट, अगर आपको लग रहा है कि ये पेपर पास होने लायक तो नहीं है, तो यू नीड टू वर्क मोर हार्ड सेल्फ असेस करके, वर्क इन द डायरेक्शन कि आपको पास करना है. फिर भी उसके बाद रेस्ट इज अप टू गॉड. Anushka, now I will open the house for questions. We will take few relevant questions. So one of the question which is relevant is ki ek consulting interview ko kaise crack kiya jaye, some special tips, or it's the process is just the same. So one thing which can be different in a consulting interview is for a fresher level, wo generally bahut sare rounds lete hain which involve some kind of basic test like your personality test or your video interviews. ये generally core companies में नहीं होता है, consulting में ज़्यादा होता है. तो वो rounds होता है जो आपको है कि आपका वो actuaries की पढ़ाई से वो नहीं आएगा, तो उसके लिए आपको थोड़ा special prep करना होगा.
और कंसल्टिंग इंटरव्यूज में आपको एक पर्टिकुलर सब्जेक्ट के बारे में भी नहीं पूछेंगे, वो आपको कंसल्टिंग में जनरली वो हायर करते हैं, फिर सोचते हैं कि आपको किस में डालना है, कौन से टीम में डालना है, वो टीम देख के फिर हायर नहीं करते, पहले आपको हायर करते हैं फिर सोचते हैं कहाँ डालना है। तो एक ब्रॉड लेवल ऑफ नॉलेज एंड देन पहला तो ये बेसिक स्टेजेस क्लियर करना कि पर्सनालिटी टेस्ट कैसे निकालना है, वीडियो इंटरव्यूज में कैसे बात करना है, तो ये एक तरीका है, ये प्रैक्टिस कर लेना चाहिए पहले। ओके, देर आर फ्यू क्वेश्चंस व्हिच आई वुड लाइक टू आंसर. फर्स्ट, सॉफ्टवेयर मैम ने ऑलरेडी मेंशन कर दिया, वीबीए, एसक्यूएल, पाइथन, पावर बीआई, टैबल्यू, आप ये सब सारे सॉफ्टवेयर्स, एसक्यूएल, ये सब सीख सकते हो. मैम ने कोई मास्टर्स नहीं किया, शी हैज डन इकोनॉमिक्स ऑनर्स एंड शी हैज क्लियर्ड ऑल द पेपर्स बाय राइटिंग एंड गिविंग एग्जाम्स. मैम इज फ्रॉम लाइफ इंश्योरेंस. कनिष्क ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, ठीक है ना. पेंशन में ग्रोथ स्लो है, जीआई में रफ्तार है और एलआई एकदम स्टैग्नेंट है, ऐसा ऐसा कुछ नहीं है. सब में बिल्कुल समान ग्रोथ है, आपको मेहनत करने पड़ेंगे, ठीक है. एक क्वेश्चन आ रहा है, अ स्टूडेंट इज फ्रॉम नेपाल, सो शी इज गिविंग हर फर्स्ट पेपर. सो वो ये पूछ रही कि नेपाल से पढ़ा जाए कि कैलकटा या फिर दिल्ली आके पढ़ा जाए. ये आपका सर्कमस्टांसेस है कि आप अगर आ सकते हो कैलकटा दिल्ली, क्योंकि वहां पे आपको एनवायरनमेंट मिलेगा, यू विल कनेक्ट विद लाइक माइंडेड पीपल, सो आई विल प्रेफर एन ऑफलाइन क्लास ओवर एन ऑनलाइन क्लास। अगर आप वो कर पाते हो कि ऑफलाइन क्लास अटेंड कर सकते हो, अगर आप आ सकते हो, उन सिटीज में शिफ्ट हो सकते हो, वेल एंड गुड, बट इफ यू कांट, ऐसा नहीं है कि आप नेपाल में बैठ के नहीं पढ़ सकते, यू कैन डू देयर एज वेल, बट या दैट डिपेंड अपॉन यू। अनुष्का, एनी कैन यू गिव अस ब्रीफ आइडिया लाइक हाउ इज द कंसल्टिंग वर्क डिफरेंट फ्रॉम द ट्रेडिशनल रोल्स, लाइक फ्रॉम योर इंडस्ट्री एक्सपीरियंस. So I haven't worked in a core company, but what I feel in a consulting role, you generally have a client to work for. So there is, apart from your actual work, there are things where you should keep your client happy. That's something you should learn over time. That does not involve actual work or actual thinking, but you will have to learn how to keep your client happy. How to get good feedback, because consulting may your growth depends on their feedback. How well you are able to consult, provide them the services. You need to develop that skill over time. रमेश धाकल जी, हम लोग हैं ना आपको हेल्प करने के लिए. अगर नेपाल में कोई क्वालिफाइड एक्चुअरीज नहीं है तो आप हमसे जुड़े हुए हैं. आप इंडिया नेपाल भाई भाई, तो आप हमारे साथ जुड़े रहें तो आपको पूरा उसमें मिलेगा. इन सॉफ्टवेयर के बारे में तो हमने बताया अभी जस्ट आपको, आप बस हमसे जुड़े रहें. आप नेपाल के पहले एक्चुअरी बनेंगे, अगर कोई अभी तक नहीं बना है तो. आई एम श्योर अभी तक बना होगा कोई, बट नहीं बना है तो आप पहले बनेंगे. एक्सपेक्टेड नंबर ऑफ पेपर्स बिफोर टेकिंग अ जॉब, लाइक व्हाट व्हाट शुड बी द नंबर. Clear as many papers as you can, because after you start a job, you have to manage things. You have to manage your time. And as in when you grow, your work pressure also increases. Try to clear as many as you can, but generally two, three papers maybe you can get a job. But yeah, if you clear more, there's no harm. But I would like to add what you said is, what I feel is the company which you are getting, it's not that, like I'm not talking about a few companies. If you talk about the core companies, they look for good CVs. Like they look for CVs जहां पर कैंडिडेट ने कंसिस्टेंट ग्रोथ दिखाया है, कंसिस्टेंटली पेपर्स क्लियर किए हैं, कोई गैप्स नहीं है, एंड दे लुक फॉर गुड नंबर ऑफ पेपर्स. लाइक कंसल्टिंग कंपनीज वॉन्ट यू टू परस्यू एक्चुअरीज, बट द कोर कंपनीज दे लुक फॉर गुड सीवीज, बिकॉज वहां पर अगर आप देखोगे पोजिशन बहुत कम रहती है. इफ यू टॉक अबाउट अ कंपनी लाइक पीडब्ल्यूसी, दे आर हायरिंग मे बी 25 to 30 ग्रेजुएट्स. बट इफ यू टॉक अबाउट अ कंपनी लाइक टाटा एआईए, व्हेन दे पिक अप इंटर्न्स, दे आर हैंड पिक्ड. मतलब तो ये है कि भाई मेरे को दो ही लेना है लेकिन तगड़ा लेना है. तो वहां पर आपका वो जो पेपर्स है, और उन्होंने जो बोला कि भाई कोई हार्म नहीं है, कोई हार्म नहीं है, आप भी सेम लेवल पे लैंड अप करोगे, और आप तीन पेपर क्लियर करके अगर आप जॉब में जाओगे तो
आपको 10 साल 12 साल लग जाएंगे पूरा कोर्स को खत्म करने में, और जो 9 पेपर 10 पेपर क्लियर करके जाएगा तो, या फिर 7 पेपर क्लियर करके जाएगा, ही और शी इज मोर प्रोबेबल कि वो जल्दी खत्म करेगा 2 साल के अंदर 3 साल के अंदर. आर यू गेटिंग इट? हर्ष एक क्वेश्चन रेज किया है, बोला है कि मैम आप जो टाइप का काम करते हो तो क्या आपको लगता है एआई आपके काम को रिप्लेस कर सकता है? एक्चुअल वर्क में ऐसा नहीं है कि योर वर्क इज डिफाइंड. बहुत बार तो आपको खुद को भी नहीं पता होता है क्या काम करना है. यू एनालाइज फर्स्ट क्या काम करना है. एनालिसिस इज नॉट दैट इजी. कि आपका एक डेटा सेट है, यू प्रोवाइड दोस टू एन एआई सॉफ्टवेयर एंड दैट कैन गिव यू ट्रेंड्स एंड रिजल्ट्स. बहुत बार एनालिसिस में देर आर पैटर्न्स विच यू हैव टू सेल्फ, जो एक ह्यूमन ही एनालाइज कर सकता है. एआई के पास उतना टैलेंट नहीं है, वरना एक्चुअली होते ही क्यों. सो एट द मोमेंट देर आर अ लॉट ऑफ जजमेंट डिसीजंस जो एआई हर चीज नहीं ले सकता. सो या नॉट एनी. मैं भी इसका आंसर करना चाहूंगा हर्ष. जैसे अनुष्का टॉक्ड अबाउट एक्सपीरियंस एनालिसिस, अब कोई भी प्रोफाइल का जॉब ले लो, दो अलग चीज है. एक है आपका ऑटोमेशन, ठीक है ना, और एक है आपका वर्क रिप्लेसमेंट. ऑटोमेशन पॉसिबल है, जो रिपीटेड काम है, ठीक है ना, वो आप ऑटोमेट कर सकते हो, बट रिप्लेस नहीं कर सकते हो एक ह्यूमन को. जो डिसीशन एक ह्यूमन ले सकता है वो कंप्यूटर नहीं ले सकता है, ठीक है. एज यू गो अप द लैडर देन यू विल एनालाइज कि भाई आपका टेक्स्ट से काम इजी होता है, बट खाली टेक्स्ट से आपका काम हो जाएगा ऐसा नहीं है, ठीक है ना. आपको रिजल्ट्स मिल सकते हैं टेक्स से, बट वो रिजल्ट्स को जो शेयर होल्डर्स हैं, जो आपके बेसिकली स्टेक होल्डर्स हैं, उन तक पहुंचाएगा कौन? लाइक उनको समझाएगा कौन? एंड क्या चेंजेस करने हैं वो ऑटोमेटिक पॉसिबल नहीं है, ठीक है ना. सो आई विल क्लोज द सेशन विद दिस लास्ट क्वेश्चन. स्टार्टिंग सैलरी हु जस्ट ग्रेजुएटेड एंड व्हाट आर द मेन सिटी हब्स फॉर गुड करियर अपॉर्चुनिटीज? स्टार्टिंग सैलरी इज अराउंड 6 to 7 LPA, विच इज लाइक काइंड ऑफ द बेयर मिनिमम. And then when you grow, you get increments along with your papers. So, and what are the cities? So mostly all of the tier one cities, Mumbai, Bangalore, Delhi and Calcutta, where you can get jobs. There are a few consulting companies that are working from outside India that also provide you work from home opportunities. So नेहा शर्मा, घर पर नहीं बैठना है, अच्छा कंपनी में जॉब मिल रहा है तो जॉब ले लो, घर पर नहीं बैठना है, ठीक है. ओपन कॉलेज कोई प्रॉब्लम नहीं होगा पढ़ने का, गर्ग आपको मार्क्स अच्छे चाहिए होंगे, ठीक है ना. कॉलेज से उतना फर्क नहीं पड़ता, कुछ कुछ कंपनीज को फर्क पड़ता है, बट आपका नॉलेज अच्छा होना चाहिए एक्चुअली में. शैल वी डू एन इंटर्नशिप बिफोर अप्लाइंग फॉर जॉब? इंटर्नशिप नहीं मिलता है एक्चुअल में, कॉलेज के पहले इंटर्नशिप मिलना इज नेक्स्ट टू इम्पॉसिबल. मिलता है बट 10 में 1 को मिलता है, यही मेरा तो दिमाग यही बोलता है. वेदिका चाचा बोल रही है, आप स्पेशलाइज इन इन्वेस्टमेंट फाइनेंस एज वेल, लाइक हाउ इज दैट, व्हाट आर द जॉब रोल्स एंड कंपनीज व्हिच ऑफ? देखो या ये अनुष्का, आई लाइक यू टू आंसर कि आपने इन्वेस्टमेंट एंड फाइनेंस पे स्पेशलाइज किया, व्हाट वाज द रीजन बिहाइंड दैट? सो फर्स्टली इट वाज अ पर्सनल रीजन कि मुझे वो एरिया इंटरेस्टिंग लगता था. Secondly, I work in life insurance. I didn't get any exposure to this investment finance working, but मुझे वो road block भी नहीं करना in future because that opens up many non-traditional pathways for you. So you, if you have that paper in hand, there's also a paper which gives you a CERA qualification from IFOA. So if you have those papers, I've seen people working in different roles and consulting companies prefer those. So you have options open then. Okay, that's cool. Bhanu Gupta, आपको job मिल सकता है, 5-6 paper करिए, कोई दिक्कत नहीं है, मैं हूँ, मैं job लगा के दूंगा. Okay, so that's it from today's webinar.
थैंक यू सो मच अनुष्का. मैं एक चीज पॉइंट आउट करना चाहूंगा इस लड़की के बारे में, शियर हार्डवर्क. वो जो उसने लक बोला है गलत बोला है, ठीक है ना. पीपल हु वर्क हार्ड आर ऑफन गेटिंग लकी. मैंने वो लोग का लक का चांसेस ज्यादा है. मैंने अपने लाइफ में सिर्फ हार्डवर्क पे बिलीव किया है एंड इट हैज गिवन मी रिजल्ट्स, ठीक है ना. तो और डे बाय डे रिजल्ट मिलेगा. मतलब ऐसा नहीं कि आप अचानक से कोई दिन आओगे और हो जाएगा, वैसा नहीं है, ठीक है ना. मैंने इनफैक्ट आपकी बार का वर्ल्ड कप का जो टाइटल था, इट टेक्स वन डे. मतलब मेरे को वो थोड़ा सा आई एम नॉट वेरी श्योर कि मैं उसको सही समझाऊं कि नहीं. मेरे को ये लगता है कि यार इट डज नॉट टेक वन डे. वो पूरा मैंने समझो अभी खत्म हुआ है ना, अभी वर्ल्ड कप खत्म हुआ है तो वो लोग का नेक्स्ट 27 का चालू हो गया. आज से चालू हो गया है, आज से चालू हो गया, समझा. तो समझ रहे ना, मतलब बहुत बहुत ज्यादा मेहनत वाला चीज है. एंड डिग्री आ गया उसके बाद भी आज उससे पूछो क्या वो 100% सेटिस्फाइड है, खुश है? नहीं. गोल्स चेंज हो जाएगा लाइफ में. तो वो हार्डवर्क तो लाइफ टाइम ही करना है. तो हार्डवर्क से कभी भी दिल नहीं चुराना अपने को. एंड मोटिवेशन से घटिया चीज कुछ नहीं हो सकता है. आपको एक डिसिप्लिन रूटीन मेंटेन करना पड़ेगा. एंड हम तो अनुष्का से इस चीज में भी सहमत नहीं है. आपको एक बोरिंग रूटीन मेंटेन करना पड़ेगा. बोरिंग मतलब समझते हैं क्या होता है. लाइफ में कोई एक्साइटमेंट है कि आप एक हॉबी फॉलो करो 2 घंटा के लिए, आप एक्सरसाइज करो. ये हमको बोलना नहीं चाहिए मेरा फिगर देख के, बट ठीक है, हम गाइड तो कर ही सकते हैं ना. तो आप 2 घंटा जॉगिंग करो, आप रनिंग करो, आप मतलब बैडमिंटन खेलो, क्रिकेट खेलो, वो आप करो. आपका जो पैशन है, पेंटिंग हो गया, गिटार हो गया, पैशन मत छोड़ो. आधा घंटा, 1 घंटा, 2 घंटा उसको करो. बट भाई पढ़ना पड़ेगा, आपको हार्डवर्क करना पड़ेगा. कोई आपको फोर्स नहीं किया ये कोर्स करने के लिए. और अगर कोई फोर्स किया तो मेरे से बात कराओ, आज ही छोड़ दो, क्योंकि नहीं होगा. फोर्स करके तो नहीं हो पाएगा. और एकदम मेहनत से ही ये कोर्स खत्म होगा, ठीक है. थैंक यू सो मच. थैंक यू. विल बी रिलीजिंग मोर सच अनाउंसमेंट्स रिगार्डिंग आवर रिसेंटली क्वालिफाइड एक्चुअरीज. थैंक यू सो मच अनुष्का. थैंक यू फॉर ज्वाइनिंग अस. थैंक यू सर. थैंक यू एवरीवन.